दोस्तों ये हमारी वर्लपूल की वॉशिंग मशीन है, सेमी ऑटोमेटिक। और इसमें आवाज़ आप सुन रहे होंगे कि आवाज़ कितनी भयंकर आ रही है इसमें से। ये किस चीज़ की आवाज़ है? ये हमारे गियर बॉक्स की आवाज़ है। या तो हमारा गियर बॉक्स ख़राब हो चुका है या फिर हमारा पल्सेटर का बुश ख़राब हो चुका है, जिसकी वजह से आवाज़ आ रही है। जैसा कि हम नीचे की साइड जाएंगे, बैक साइड, तो देखेंगे कि पुली के पास पहले पुली को हिलाएंगे गियर बॉक्स की कि प्ले तो नहीं है, इसकी वजह से तो नहीं आवाज़ आ रही है। हमारी पुली ओके है। और ऊपर चलते हैं। जैसा कि हमने हाथ रखा इस पर तो लोड नहीं उठा पा रही है और हमारी पुली नीचे फ्री घूम रही है, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो इसकी हम बेल्ट उतारेंगे, इसके गियर बॉक्स को चेंज करेंगे हम। सबसे पहले पल्सीटर के ऊपर का कवर होता है उसे खोल लेंगे और पेच होता है, पेच स्क्रू को खोल लेंगे। फिर पल्सीटर को ऊपर की तरफ खींचेंगे तो आराम से आ जाएगा। जैसे कि पल्सीटर हमारा क्लीन है, ओके है पल्सीटर। हमारे गियर बॉक्स ख़राब है, गियर बॉक्स को चेंज करेंगे। तो वॉशिंग मशीन को हमने लेटा लिया। अब इसको खोलने के लिए हम इसकी पुली की जो नीचे का नट होता है उसको खोलेंगे, स्क्रू को। जैसा हमने खोल लिया है उसके बोल्ट को। अब पुली की 6 गियर बॉक्स में 6 स्क्रू लगे होते हैं, उनको पेचकस से खोल लेंगे। जैसा कि हमने खोल लिया और पेचकस से थोड़ा नीचे की तरफ जोर देंगे तो आराम से हमारा बाहर आ जाएगा। अब हम नया ही इसमें गियर बॉक्स लगाएंगे। जैसा कि हमने ये नया गियर बॉक्स है, हम इसको फिट करेंगे इस पर। और दोस्तों इसके साथ पुली नहीं आती, पुली अलग से लेनी पड़ती है। तो इसलिए हम पुरानी वाली पुली ओके हमारी ठीक है, हम पुरानी वाली पुली को लगाएंगे और इसमें 6 स्क्रू कसेंगे अच्छे से। जिस अब ये हमारी पुली आ गई, पुली को फिट करेंगे इस पर। अब इसमें नट लगाएंगे। जैसा कि हमने बोल्ट कस दिया, इसमें अच्छे से टाइट कर दिया। बेल्ट लगाएंगे इसमें। जैसे कि हमने बेल्ट चढ़ा दिया, वॉशिंग मशीन को खड़ा कर दिया। अब पल्सीटर को लगाएंगे इसमें। और जो स्क्रू खोला था वो स्क्रू से हम टाइट कर देंगे पल्सीटर को। ऊपर वाला कैप लगाएंगे इसका और वॉशिंग मशीन को ऑन करेंगे हम। सप्लाई जैसे कि आप देख रहे हैं कि अब लोड उठा रही है हमारी वॉशिंग मशीन। प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।